ओम नमः शिवाय। प्राचीन काल में एक असुर था अपाद, और उसने पूरी सृष्टि में त्राहिमाम मचा दिया था और बहुत ज्यादा लोगों की हत्याएं करी और बहुत कुछ किया। तो उससे देवता काफी चिंतित हो गए कि आखिर इस राक्षस का अंत किस प्रकार हो, क्योंकि उसने एक वरदान मांग रखा था कि जब भी उसकी मृत्यु हो वो भी किसी 4 से 5 वर्ष के बालक के हाथों हो। तो ये तो नामुमकिन सी बात थी। लेकिन उसके बाद जब देवता भगवान शिव के पास पहुंचे तो भगवान शिव के तेज से एक बालक प्रकट हुआ, और वो बालक था बटुक भैरव। और उसके बाद बटुक भैरव ने उस राक्षस का अंत